राम राम बा दोस्तों, मैं थारा भाई दीपक मखरिया। स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल मलिक डेयरी फार्म में। ये अपनी टिनो है, टिनो। ये इसकी मम्मी थी भाई, तीसरे ब्याह की झट्टी थी, 1 लाख रुपए की बेची थी जो 2 महीने पहले बयान दे। और ये टिनो अब साल भर की होने वाली है। ठीक भाई। और इसका खाना देख लो भाई, दिखा दू तुमने। देखो देखो क्या, देखो भाई यो माल है इसका। देखो यो गुलगुले बोलते हैं इनको, तेल के गुलगुले। ये टिन्नों का माल है ये, देख लो भाई। धन्यवाद भाई। यार ये